अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? इज़्मा। इज़्मा, आप कैसी हैं? आपको ये मौसम कैसा लग रहा है? ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा है मौसम तो। ठंड, सर्दियाँ अच्छी लगती हैं या गर्मी? सर्दियाँ। सर्दियाँ क्यों अच्छी लगती हैं? सर्दियों में बस मज़ा आता है, बहुत ठंडा ठंडा मौसम होता है, गरम गरम चीज़ें खाने को मिलती हैं, मज़े की चीज़ें होती हैं, बाहर घूमने में मज़ा आता है बहुत ज़्यादा। घूमने में मज़ा आता है, तो सर्दियों में ठंड भी इतनी होती है, लोगों का तो नहाने का दिल नहीं करता। नहीं, बस बहुत मज़ा आता है सर्दियों में, तो सर्दियों की तो अलग रौनक है, गर्मियों की अलग होती है, लेकिन सर्दियों की बात अलग है। सर्दियों की बात अलग है।